तो फ्रेंड्स अभी इन लोग का खाना चल रहा है, ये अपना चिबू और भोला का। चिबू को तो दो, चिबू को तो दो। ओह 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 ओह। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी इनकी खाने वाली तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, चिबू और भोला के लिए फ्रेंड्स। और हमारे टीटू सूटी भी है जो बड़े पैरोट से, उनका नाश्ता पानी हो गया है सब।